सो हे एंड व्हाट्सअप गाइस, दिस इज अखिल यू वाचिंग टेक्नो अखिल। सो गाइस यार, अगर आपका बजट है 30,000 रुपीज़ और आप जो कि गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो यार इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको जो कि बहुत ही बढ़िया जो कि 30,000 रुपीज़ के अंदर पीसी बिल्ड बताऊंगा, जिससे कि आप जो कि अच्छी खासी गेमिंग परफॉर्मेंस निकालोगे गाइस। तो भाई यार, वीडियो को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस। चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइस 30,000 रुपीज़ में हमें जो कि एक सीपीयू और जीपीयू को जो कि बैठा नहीं सकते, इसलिए गाइस हमने जो कि इस वाले पीसी में एक एपीयू को बैठाया गाइस, जो कि आता है AMD की तरफ से Ryzen 3 3200G। ना यार जो कि आपको जो कि थर्ड जनरेशन का ये एपीयू देखने को मिल जाता है। इसमें कि आपको जो कि 4 कोर्स 4 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। बेस क्लॉक की बात करूँ तो 3.6 गीगाहर्ट्ज़ इसकी बेस क्लॉक है। बूस्ट क्लॉक की बात करूँ तो 4 गीगाहर्ट्ज़ तक ये जो कि टर्बो हो जाता है। ये वाला जो कि प्रोसेसर, इसमें आपको जो कि 6 MB की कैच मेमोरी देखने को मिल जाती है, 64 वाट की TDP देखने को मिल जाती है और वेगाइट की इसमें आपको जो कि ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया जो कि ग्राफिक है। आपको जो कि अच्छी खासी जो कि गेमिंग करवा देंगे ये वाली ग्राफिक्स। तो यार प्राइस की बात करूँ तो इस वाले प्रोसेसर की 8,480 रुपीज़ के अराउंड प्राइस है। प्राइस जो कि ज़्यादा कम होती रहती है। तो यार परचेज करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाकर उसे जो कि इस वाले एपीयू को परचेज कर सकते हो। बहुत ही आपको जो कि गेमिंग में अच्छी खासी वाला जो कि एपीयू परफॉर्मेंस निकाल के देगा। ना यार मदरबोर्ड की बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि गीगाबाइट की तरफ से आने वाले GA320M S2H वाला जो कि मदरबोर्ड यूज़ किया है, जो कि A320 का मदरबोर्ड है। इसमें आपको जो कि AM4 सॉकेट देखने को मिल जाता है, 2 DDR4 वाले रैम स्लॉट्स देखने को मिल जाते हैं, माइक्रो ATX से जो कि आपको मदरबोर्ड देखने को मिल जाता है। ना यार इस वाले पीसी को रन करने के लिए मोर देन इनफ है मदरबोर्ड। सो यार इसमें आपको जो कि अगर इन फ्यूचर आप जो कि अपग्रेड करना चाहते हैं तो इसमें आपको जो कि Ryzen 5 के प्रोसेसर्स को इस वाले मदरबोर्ड पे आप बैठा सकते हैं। सो यार बहुत ही बड़ा जो कि मदरबोर्ड है, बेसिक सा मदरबोर्ड है गाइस। प्राइस की बात करूँ तो 4,880 रुपीज़ के अराउंड प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाकर जो कि मदरबोर्ड को परचेस कर सकते हैं। और रैम की बात करूँ तो इस वाली पीसी में हमेशा की तरह हमने जो कि एक कोर्सर की Vengeance LPX DDR4 वाली 8 GB के रैम स्टिक यूज़ किए गए, जो कि सिंगल मॉड्यूल हमने जो कि स्टिक यूज़ की है। नो यार ये जो कि आपको 3000 मेगाहर्ट्ज़ वाली जो कि रैम देखने को मिल जाती है। अगर आप इस वाले रैम को जो कि ओवरक्लॉक करना चाहते हैं तो आप जो कि 3400 तक इसको मेगाहर्ट्ज़ तक इसको जो कि आराम से ओवरक्लॉक कर सकते हैं। नो यार 8 GB हमने जो कि सिंगल मॉड्यूल यूज़ किया है। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप जो कि है एक और 8 GB की मॉड्यूल इस वाले बिल में बैठा सकते हैं। सो गाइस 8 GB के सिंगल मॉड्यूल की प्राइस की बात करूँ तो 3,850 रुपीज़ के अराउंड प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप देखिए जो कि रैम को परचेस कर सकते हैं। और स्टोरेज की बात करूँ तो इस वाले पीसी पर हमने जो कि है वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से आने वाली 240 GB की ग्रीन SSD यूज़ की है गाइस, जिसमें कि आप जो कि आपको 1-2 गेम्स और आपकी जो कि OS को इंस्टॉल कर सकते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम यानी विंडोज़ को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यार SSD यूज़ करने से क्या होता है कि आपकी जो कि पीसी की बूटअप टाइमिंग जो कि ये बढ़ जाती है। आपका जो कि ये पीसी बहुत ही जल्दी जो कि बूटअप हो जाता है और आपको जो कि ये SSD पीसी में बैठाने से आपकी जो कि पीसी की लाइफ स्पैन बढ़ जाती है और आपको पीसी जो कि अच्छी खासी परफॉर्मेंस आपको दे देता है। तो यार 240 GB की SSD की प्राइस करूँ तो प्राइस की बात करूँ तो 3,600 रुपीज़ के अराउंड प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाकर जो कि SSD को परचेस कर सकते हैं। यार एज अ मास स्टोरेज हमने इस वाले पीसी में वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से आने वाला ब्लू हार्ड डिस्क यूज़ किया है, जो कि आपको 1 TB का हार्ड डिस्क देखने को मिल जाता है, जिसमें कि आपकी जो कि आपके वीडियो सॉफ्टवेयर वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इंस्टॉल कर सकते हैं, गेम्स आपके जो कि इंस्टॉल कर सकते हैं। यार 1 TB की हार्ड डिस्क की प्राइस की बात करूँ तो 3,890 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके उनसे जो कि हार्ड डिस्क को भी परचेस कर सकते हैं। सो गाइस पावर सप्लाई यूनिट की बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी में हमने जो कि कोर्सर की तरफ से आने वाली VS450 पावर सप्लाई यूज़ की है, जो कि 450 वाट की पावर सप्लाई है। इसमें आपको जो कि ब्रेडेड केबल्स देखने को मिल जाते हैं गाइस। हमारे इस वाले पीसी को रन करने के मोर देन इनफ जो कि पावर सप्लाई है गाइस। अगर आप परचेज करना चाहते हो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। प्राइस की बात करूँ तो 3,300 रुपीज़ की प्राइस है। बहुत ही बढ़िया पावर सप्लाई है गाइस, बहुत ही वेल नोन ब्रांड की तरफ से ये वाली पावर सप्लाई आती है। आप जाकर जो कि इस वाले पावर सप्लाई को परचेस कर सकते हैं। और कैबिनेट की बात करूँगा इस वाले पीसी में हमने जो कि ये टिप्ट्रॉनिक्स की तरफ से आने वाला MX1 कैबिनेट यूज़ किया है। सो गाइस ये जो कि बहुत ही बढ़िया जो कि वैल्यू आपको जो कि कैबिनेट ऑफर करता है, जिसमें आपको जो कि एक RGB फ्रंट में स्ट्रिप देखने को मिल जाती है, POC श्रॉट देखने को मिल जाता है गाइस, और आपको जो कि 120 mm का प्री इंस्टॉल पीछे की तरफ फैन देखने को मिल जाता है रियर में, और आपको जो कि टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाता है गाइस। बहुत ही बढ़िया जो कि कैबिनेट है गाइस, बहुत ही बढ़िया आपको जो कि वैल्यू ऑफर करता है कैबिनेट। प्राइस की बात करूँ तो गाइस
2400 रुपीज़ की प्राइस है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप जाके वहाँ से कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। तो यार ये था हमारा कुछ पीसी बिल्ड। आपको जो कि पीसी अराउंड 30,000 के अराउंड जो कि आराम से बिल्ड हो जाता है गाइस, बहुत ही बढ़िया से बिल्ड हो जाता है 30,000 रुपीज़ के अंदर ही। और गाइस ये वाला पीसी आपको जो कि बहुत ही बढ़िया जो कि गेमिंग परफॉर्मेंस निकाल के देगा गाइस, बहुत ही बढ़िया आपको जो कि गेमिंग एक्सपीरियंस इस वाले पीसी से बहुत ही कम 30,000 के बजट में आपको जो कि ये पीसी बहुत ही अच्छी जो कि आपको परफॉर्मेंस ऑफर कर देगी। तो यार वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना। इस वाली वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।